पुलिस को शरेआम धमकियां देने की ये वीडियो फिरोजपुर की है। धमकियां देने वाला शख्स नेशनल यूथ कांग्रेस का नेता गुरबेज सिंह टिब्बी है, जिसके नामजदगी पत्र कैंसिल होने पर उसके साथी ने डीसी के सामने ही पिस्तौल निकाल ली। पुलिस ने पिस्तौल कब्जे में लेकर उसके साथी को हिरासत में ले लिया, जिसके बाद टिब्बी और उसके साथी गालियां निकालते हुए डीसी दफ्तर से बाहर चले गए। नसीबी बाहर आते दरअसल गुरबेज टिब्बी ने कांग्रेस की टिकट पर जिला परिषद चुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल किए थे। उधर राणा सोडी के पीए नसीब सिंह संधू ने भी कागज दाखिल कर दिए, लेकिन गुरबेज के कागज कैंसिल हो गए और टिब्बी ने धक्केशाही के आरोप लगाए हैं। ਉਹਨੇ ਅਪਲਾਈ ਤਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਟਿਕਟ ਮੈਨੂੰ 6 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਲ ਗਈ ਸੀ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਟਿਕਟ ਫਾਈਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਉਹਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਤੌਰ ਤੇ ਫਾਈਲ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਔਰ ਆਜ਼ਾਦ ਤੌਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਇੱਕ ਸਕੈਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਟਿਕਟ ਲਿਆ ਕੇ ਏਡੀਸੀ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਿ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਟਿਕਟ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। तो एडी साहब ने मैंने पूछा भी टिकट, मैं क्या टिकट मेरे को और कांग्रेस पार्टी का यह पीसीसी प्रेजिडेंट अगर टिकट चेंज करनी हो उन्होंने डीओ लैटर से जाता है भी असी इस फलानी टिकट को रिमूव कर रहे हैं और नवी टिकट इस बंदे दे रहे हैं। तो मैं क्या इनको भी कोई पेश करे, उस बंदे को कोई जवाब नहीं सी, उन्हें कुछ नहीं पेश कर सकिया। हालांकि पुलिस इस मामले में कुछ भी कहने को तैयार नहीं है, मगर डीसी दफ्तर में इस तरह किसी भी व्यक्ति द्वारा हथियार लेकर जाना पुलिस की कार्यवाही पर कई सवाल खड़े करता है। फिरोजपुर से सनी चोपड़ा, पंजाब केसरी टीवी।